नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल में। आज हम एक नया टॉपिक लेके आए हैं जिसमें सर्दी, खांसी और बुखार के बारे में जानते हैं। ये तीनों इतनी आम बीमारियां हैं कि लगभग हर घर में किसी न किसी को हो ही जाती है। लेकिन क्या आप जानते हैं, ज़्यादातर मामलों में इनका इलाज बिना दवा के घर के देसी नुस्खे से भी किया जा सकता है। आज मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐसे देसी और आजमाए हुए उपाय जिनसे आप इन तीनों परेशानियों से जल्दी राहत पा सकते हैं, वो भी बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के। तो भाग 1 पे चलते हैं। ये सर्दी क्या है? सर्दी एक वायरल इन्फेक्शन है जो नाक, गले और श्वसन नली को प्रभावित करता है। अक्सर यह मौसम बदलने, ठंडी चीज़ें खाने या शरीर की इम्यूनिटी कमज़ोर होने से होती है। सर्दी का लक्षण: नाक बंद या बहना, गले में खराश, छींके आना, सिर दर्द, हल्का बुखार, थकान और नींद न आना, ये सब समस्या होती है। इसका देसी इलाज भी बताते हैं। नंबर 1 है अदरक, शहद का मिश्रण। 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद मिलाकर सुबह शाम लें। इससे गले की सूजन कम होगी और शरीर गर्म रहेगा। नंबर 2 पे आते हैं, भाप लेना। गर्म पानी में थोड़ा विक्स या नीलगिरी तेल डालकर 10 मिनट तक भाप लें। इससे नाक खुलती है और सर्दी जल्दी ठीक होती है। नंबर 3 है तुलसी, अदरक, काली मिर्च का काढ़ा। 5 तुलसी के पत्ते, 1 इलायची, अदरक और काली मिर्च को 1 कप पानी में उबालें। दिन में 2 बार पिए। सर्दी और गले के दर्द दोनों से राहत मिलेगा। नंबर 4 पे आते हैं, हल्दी वाला दूध पिए। रात को सोने से पहले हल्दी वाला गर्म दूध पीना इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है। नंबर 5 है सरसों तेल और अजवाइन की सेक। तेल को हल्का गर्म करके छाती पर लगाएं और अजवाइन की पोटली से सेक करें। सांस साफ होती है। भाग 2 पे आते हैं, खांसी क्यों होती है? यह शरीर का एक रिफ्लेक्स है जो फेफड़ा में जमा बलगम या संक्रमण को बाहर निकालने में मदद करता है। मुख्य कारण है ठंड, एलर्जी, प्रदूषण, धुआं और वायरल इन्फेक्शन। खांसी का लक्षण: गले में खुजली, बलगम निकालना या सूखी खांसी, छाती में दर्द, गले में जलन, नींद न आना। इसका देसी इलाज है मुठैली चावल, मतलब 1 मुट्ठी चावल, मुठैली की जड़ गले की खराश और सूखी खांसी में बहुत फायदेमंद है। नंबर 2 पे आते हैं, तुलसी, अदरक, शहद। तुलसी का रस, अदरक का रस और शहद बराबर मात्रा में मिलाकर दिन में 2 बार लें। यह सूखी खांसी और गीली दोनों खांसी में असरदार है। नंबर 3 है काली मिर्च और मिश्री का पाउडर। 1 चम्मच पाउडर दिन में 2 बार लें। बलगम निकालने में मदद करता है।
मदद करेगा। नंबर 4 है प्याज का रस और शहद, आधा चम्मच प्याज का रस और आधा चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 बार लें। पुरानी खांसी और खांसी के लिए बहुत ही असरदार है। नंबर 5 है गुनगुने पानी से गड़गड़ा करें, गलगला करें जो होता है, आधा चम्मच नमक डालकर गलगला करें, गड़गड़ा करें। गले की सूजन कम होती है। भाग 3 पे आते हैं बुखार। बुखार क्यों होता है? जब शरीर में किसी संक्रमण से लड़ाई चलती रहती है तो शरीर का तापमान बढ़ जाता है। यह शरीर की नॉर्मल डिफेंस का हिस्सा है। रिफ्लेक्स जो है। बुखार के लक्षण शरीर में गर्मी, सिर दर्द, जोड़ों में दर्द, ठंड लगना, भूख न लगना और थकान या कमजोरी, ये जैसी समस्या पहचान में आ जाती है बुखार का। इसका देसी इलाज है तुलसी और लौंग का काढ़ा, 10 तुलसी के पत्ते प्लस 4 लौंग, एक छोटा कटोरा अदरक, छोटा सा टुकड़ा अदरक, इन्हें 2 कप पानी में उबालें जब तक आधा रह जाए। दिन में 2 बार पीने से तापमान कम होती है। नंबर 2 है गुनगुने पानी से शरीर पोंछना। कपड़ा गुनगुने पानी में भिगोकर शरीर पर रखें, तापमान घटाने में मदद करता है। नंबर 3 है नींबू पानी या नारियल पानी। बुखार में शरीर डिहाइड्रेट होता है, इसलिए ये दोनों बहुत उपयोगी है। नंबर 4 है धनिया का काढ़ा। 1 चम्मच धनिया बीज को 1 कप पानी में उबालें, उसमें थोड़ा दूध और शहद डालें। इससे शरीर ठंडा रहता है और इम्यूनिटी बढ़ता है। नंबर 5 है विश्राम करें और ठंडी हवा से बचें। भाग 4 है सावधानियाँ। नंबर 1 है बहुत ठंडी या बहुत गर्म चीज़ें एक साथ न खाएं। नंबर 2 है भीगने के बाद तुरंत कपड़े बदल लें। नंबर 3 है रोज़ाना हल्का व्यायाम या योग करें। नंबर 4 है भीड़ भाड़ और धूल वाली जगहों से बचें। बच्चों और बुजुर्गों को ठंडी चीज़ें से दूर रखें। नंबर 6 है हाथों को बार बार धोएं। नंबर 7 है रात में देर तक मोबाइल न देखें। भाग 5 है इम्यूनिटी बढ़ाने के देसी तरीके। नंबर 1 है रोज़ सुबह गुनगुने पानी पिए। नंबर 2 है हर दिन एक आंवला या नींबू का सेवन करें। नंबर 3 है तुलसी या हल्दी को भोजन में शामिल करें। नंबर 4 है पर्याप्त नींद ले, कम मोबाइल देखें, योगासन में ज़्यादा दे ध्यान। दोस्तों, सर्दी खांसी और बुखार चाहे कम हो, लेकिन अगर इन्हें समय राहत संभल नहीं लिया नहीं जाए तो बहुत बड़ी समस्या हो सकती है। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कमेंट ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।